फ्रेंड 3 से 4 मिनट हो गए हैं, तो हम लोग देखते हैं कैसा है काढ़ा। हेलो फ्रेंड्स, राना किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ काढ़ा। काढ़ा बनाने के लिए फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, मैंने आधी इंची के समथिंग अदरक ली है, 2 मैंने छोटी इलायची ली है, 4 मैंने काली मिर्च ली है और इतना छोटा सा पीस मैंने गुड़ का लिया है और 3 मैंने लौंग ली है, थोड़े से मैंने दालचीनी की लकड़ी ली है और यहाँ पे मैंने तुलसी की पत्तियाँ ली हैं और यहाँ पर ये छोटा सा पीस मैंने जाए पत्री का लिया है और 2 मैंने तेज पत्ता लिया है। फ्रेंड्स अब हम लोग क्या करते हैं, ये कुछ चीज़ें हैं तो इन्हें हम लोग कुचल लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, हम लोग क्या करते हैं, अदरक इसमें ऐड करते हैं, 2 इलायची ऐड करते हैं, काली मिर्च ऐड करते हैं और लौंग ऐड करते हैं, दालचीनी की लकड़ी, जायपत्री, ये सब चीज़ें हम लोग क्या करते हैं, कूट लेते हैं। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इन्हें कूट लिया है। अब हम लोग पानी उबालने के लिए रखते हैं। फ्रेंड्स मैंने 1 गिलास पानी ऐड किया है इसमें। अब हम लोग वेट करते हैं इस पानी उबलने का। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं पानी में उबाल आने लगी है, तो हम लोग क्या करते हैं, तेज पत्ता ऐड करते हैं, तुलसी की पत्तियां ऐड करते हैं और ये हम लोग ने मसाला कूटा था तो ये ऐड कर देते हैं। ओके और फ्रेंड्स ये गुड़ है तो हम लोग क्या करते हैं, इसे थोड़ा सा कट करके डाल देते हैं, छोटे छोटे पीसेस। फ्रेंड्स इस तरीके से आप गुड़ को ऐसे छोटे छोटे पीस करके डाल दीजिए। ओके अब फ्रेंड्स अब हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा फुल फ्लेम करेंगे इस तरीके से और अब क्या करेंगे, इसे ढककर रख देंगे और स्लो फ्लेम में पकाएंगे हम लोग। ओके इसे मैंने ढककर रख दिया है और फ्लेम मैंने स्लो कर दिया है। अब हम लोग इसे 3 से 4 मिनट तक पकाएंगे स्लो फ्लेम में। फ्रेंड 3 से 4 मिनट हो गए हैं, तो हम लोग देखते हैं कैसा है काढ़ा। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये एकदम रेडी हो गया है, तो हम लोग क्या करते हैं, कप में ऐड करते हैं अब इसे। फ्रेंड्स अब कप में हम लोग ऐड करते हैं इसे। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू।